क्या आप जानते हैं इस गांव को देखने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि चाइना हमसे 50 नहीं बल्कि 100 साल आगे है। भारत में जहां स्मार्ट सिटी बनाने की प्लानिंग की जा रही है, वहीं चाइना में ऐसे स्मार्ट गांव भी बनाए जा चुके हैं जिसमें हर एक घर का अपना एक खेत है और उसके आगे से एक हाईवे भी गुजरता है। यहाँ के किसानों को अपनी जमीन की बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस गाँव को सरकार ने ही बसाया है। और तो और चाइना में एक ऐसा बुलेट ट्रेन स्टेशन भी है जहाँ एक साथ 200 से भी ज्यादा बुलेट ट्रेन खड़ी होती है। ये बुलेट ट्रेन स्टेशन गुआंगजो शहर में है, जो पूरी दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा बुलेट ट्रेन रेलवे स्टेशन है। वहीं ये देखिए दोस्तों, चाइना में ट्रेन के इंजन को अपनी जगह पर घुमाने के लिए कुछ इस तरह के रैंप बने होते हैं और चाइना के लोग इन हाइड्रोलिक रैंप के ऊपर अपनी गाड़ियां भी पार्क कर देते हैं, जिससे वो भी साथ